तो दोस्तों अभी हम लोग निकल चुके हैं लैमिंगटन रोड के लिए एक पीसी बिल्ड करने के लिए, प्राइजेस एंड वो सबका निकालने के लिए। अभी 10 सेकंड्स बचे हैं उसके लिए। रोड को एंजॉय करो। तो गाइस हमारा आज पीसी बिल्ड चालू होने वाला है। एंड जैसे कि आप देख सकते हैं आपके सामने पूरा प्रोडक्ट्स पड़ा है जो जो भी इस कैबिनेट के अंदर जाने वाला है। यानी एकदम डिसेंट सा एक ऑफिस यूज के लिए हम पीसी बिल्ड कर रहे हैं। ऑफिस यानी कि इसमें वर्क होने वाला है, गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन, फोटोशॉप चलने वाला है एंड ग्राफिक काम करेंगे और कुछ नहीं। ग्राफिक मतलब फोटोशॉप करेंगे और कुछ नहीं करेंगे, लाइक बैनर प्रिंटिंग एंड ऑल। तो उसके लिए हमने चूज करा है गीगाबाइट का H410 MHV3। ये गीगाबाइट की तरफ से अल्ट्रा ड्यूरेबल सीरीज वाला मदरबोर्ड आता है। इसका 1200 का चिपसेट होता है इंटेल के 10 जनरेशन के लिए। सो इंटेल का i5 10 जनरेशन हमने चूज करा है जो कि 10400F है। F क्योंकि हम ग्राफिक्स कार्ड लगाने वाले, और ग्राफिक्स कार्ड होने वाला है हमारा गैलेक्स का GT 730 4GB DDR3। सो ये होने वाला है अपना ग्राफिक्स कार्ड। उसके बाद रैम होने वाली है अपनी 8GB की एक स्टिक फॉर नाउ, जी स्किल की रिप जावा। सो ये है। एंड उसके बाद 1TB WD ब्लू हार्ड डिस्क रहने वाली है एंड XPG गेमिंग वाली M.2 256GB की, ये चूज करी है हमने। एंड कैबिनेट को आप देख ही पा रहे होंगे, कैबिनेट जो है हमारा वो है 33302.0 माइक्रोटिक सीरीज RT का। तो चलो कैबिनेट को बाहर निकालते हैं सबसे पहले। तो ये ऐसा कैबिनेट दिखता है। ये रहा कैबिनेट। तो इस तरह का कैबिनेट दिखता है, आप देख सकते हो। यहाँ से प्लास्टिक लगा, उसको मैं नहीं हटा रहा हूँ। ये कैबिनेट नॉर्मल कैबिनेट है जो रहता है, ये नॉर्मल कैबिनेट। ये देखो, ये PSU के साथ आता है। सो यस, तो अभी इसको बाद में खोलते हैं। हम इसको कैबिनेट को फिलहाल साइड में रखते हैं। ओके, सबसे पहले तो हम इसको भी साइड में रखते हैं अच्छे से, ताकि डैमेज ना हो हमारी हार्ड डिस्क। तो सबसे पहले हम लेंगे मदरबोर्ड एंड फिर उसको ओपन करेंगे। जैसे कि आप देखते हो सील, गीगाबाइट सील, पूरा सील पैक है। एंड ये भी देख सकते हो मदरबोर्ड स्पेसिफिकेशंस आप ऑनलाइन देख के लेना। ओके, मदरबोर्ड की स्पेसिफिकेशंस ऑनलाइन देख लेना आप, क्या क्या है क्या नहीं है। वैसे तो मैं दिखाई दूंगा अभी। ये अभी जस्ट हमने सील तोड़ा है आपके सामने। एंड ये है पूरा, इसके अंदर ये SATA केबल मिलेगी, 2 SATA केबल, IO शील्ड एंड देन आपको मिलेगा मदरबोर्ड एंड उसके बाद मिलता है आपको एक CD DVD एंड यूज़र मैनुअल।
सो बस यही चीज़ें मिलती है। एंड मैं मदरबोर्ड को रखूँगा उसी के बॉक्स के ऊपर फॉर स्टैटिक चार्जेस एंड ऑल, बाकी कुछ नहीं। तो निकाल लेता हूँ। तो इस तरह से मदरबोर्ड को लिया मैंने और इसी के ऊपर रख दिया। तो ये है मदरबोर्ड जिसमें देख सकते हो 2 रैम स्लॉट्स दे रखे हैं। ये 2480X पिन, SATA के लिए 4 स्लॉट्स दे रखे हैं, 4 SATA स्लॉट्स है। इसके बाद फ्रंट पैनल ऑडियो के लिए है, फ्रंट पैनल USB के लिए है। ओके, ये LEDs एंड ऑल, फ्रंट पैनल के जो भी होते हैं LEDs एंड ऑल, उनका स्विच यहाँ पर लगेगा, सॉरी यहाँ पर लगेगा। एंड एक LED वगैरह ये सब है, आपको बताऊंगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है। एंड हमारी M.2 यहाँ लगेगी, ग्राफिक्स कार्ड यहाँ लगेगा हमारा। ओके, तो बस यही चीज़ें हैं। अब इसके अंदर दिखाता हूँ मैं अब क्या लिखा हुआ। कुछ भी नहीं, बस बता रखा है कि ये D सब पोर्ट है, फिर ये HDMI है, PS2 के लिए दे रखा है, ये है, ये HDMI दे रखा है, ये VGA है, एंड USB 3.1 है, एंड ये USB 2.0 2.0 एंड लैन केबल, इथरनेट केबल है। और यहाँ पर आपको हेडफोन, माइक एंड स्पीकर इनलाइन वो सब मिल जाए यहाँ पर, और रजिस्टर्स लगे हुए हैं। तो जल्दी से हम इसे भी अनबॉक्स कर लेते हैं, हमारे प्रोसेसर को। ये रहा प्रोसेसर, यहाँ पर दिख रहा है आपके ऊपर। तो यही से ओपन करना है। वाह भाई, ओपन ही नहीं हुआ, वेरी गुड। तो यहाँ से हमने CPU फैन, ये हमने प्रोसेसर निकाल लिया, ये देख सकते हो आप, ये प्रोसेसर हमने निकाल लिया है। एंड ये उसी के साथ, प्रोसेसर के साथ अपने CPU फैन आता है, वो फैन है, अलॉन्ग विथ थर्मल पेस्ट अप्लाइड आता है। ये देख सकते, थर्मल पेस्ट पहले से अप्लाइड आता है इसके ऊपर, इंटेल का। इसे रखते हैं एंड इसे लेते हैं एंड इसे। सो ध्यान से करना है दोस्तों, ज़्यादा घाई गड़बड़ी नहीं करनी है, क्योंकि क्या होता है मोस्टली जब लोग करते हैं तो यहाँ पर प्रोसेसर को रखने में गलती कर देते हैं। तो कुछ नहीं करना है, इसे बस होल्ड करके ऐसे ऊपर निकाल दो, ठीक है। एंड ऐसे ऐसे पकड़ने दे रखा है। ये देखो, सबसे पहली बात, यहाँ पर एक एरो बना हुआ है, एंड यहाँ पर प्रोसेसर पे, यहाँ पर आपको दिखाता हूँ मैं, यहाँ पर एक गोल्डन में एरो बना हुआ है, वो एरो, एंड जो मदरबोर्ड पे एरो बना हुआ है यहाँ पे, वो दोनों एरो को आपको मैच करना है। एंड कुछ नहीं करना, आपको बस ऐसे मदरबोर्ड उठाना, पीछे टच नहीं करना है, ओके। एंड यू जस्ट हैव टू प्लेस इट, बस लग गया, यस। तो इस तरह से आपका प्रोसेसर लग गया है अंदर, एकदम करेक्ट। थोड़ा सा हिलेगा, ज़्यादा नहीं, उसको हिलाना भी नहीं है आपको। एंड देन यहाँ पर प्रेशर लगेगा आपको, ठीक है, प्रेशर देना पड़ता है, यस, ये निकल के आता है। एंड इस तरह से अपना प्रोसेसर इंस्टॉल हो चुका है। सो प्रोसेसर भी अपना इंस्टॉल हो चुका है। एंड इसके बाद मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ अपनी रैम। हाँ, CPU फैन को भी करेंगे इंस्टॉल, पहले रैम को इंस्टॉल कर लेंगे हम।
ये रही हमारी जी स्किल की रैम, ये रही जी स्किल की रैम, आपको दिख रही होगी, ये रैम है। एंड अब इस रैम को हम ऐसे मैच करेंगे, ये वाला जो डॉट है, एंड यहाँ पे दे रखा है DDR4A1 एंड B1, ये तो ये फर्स्ट वाला है। ये फर्स्ट स्लॉट में हम इस रैम को बस ऐसे मैच करेंगे, ऐसे इस तरह से। एंड ये मैच होने के बाद यहाँ से क्लिक एंड क्लिक हो गई, रैम भी हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। एंड अब हम करेंगे M.2 को इंस्टॉल यहाँ पे। ओके, तो ये रही हमारी M.2, ये है हमारी M.2, इसे भी खोल लेता हूँ मैं। कितना सिंपल है, राइट। एंड ये M.2 को भी निकाल लेता हूँ विद हीट सिंक, अच्छी बात है। एंड इसे मैं निकाल लेता हूँ बाहर, यहाँ से M.2 को ऐसे लाइन करके ये इस तरफ ढकेल देना एंड टिक करके आ जाएगी आपको। एंड ये लग गई है M.2। एंड उसके बाद इसे फिर से मैं प्लग कर देता हूँ अंदर, ताकि वो अपने प्लेस पे रहे। यस, तो इस तरह से हमारी M.2 भी लग चुकी है। एंड आपको ये जी स्किल का स्टिकर भी मिल जाता है बाय द वे। एंड ये इंटेल प्रोसेसर, ये पूरा का गाइड मिलेगा। भाषाएं सीखने हैं तो इसका इस्तेमाल करके भी आप भाषाएं सीख सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। ये देखो, इसमें बता भी रखा है कि किस तरह से रखना है। ओके, ये एरोस ज्वाइन करना है, फिर ये उठा के, फिर ये प्रेस करके, फिर ये करना है। ओके, तो इस तरह से। एंड अब हम करते हैं CPU फैन को इंस्टॉल। एंड CPU फैन को इंस्टॉल करने के पहले हम चेक कर लेते हैं किस साइड से ऐसे सीधा दिखेगा वो, बट इट्स ओके। यहाँ से अगर ओके, इसको निकाल लेते हैं यहाँ से, वायर को आने दो। एंड ये वाला जो है पोर्ट, ये CPU फैन वाला पोर्ट है। CPU फैन की वायर इस पोर्ट में जाएगी इस तरह से। यस, इस तरह से जाएगी। एंड फिर CPU फैन जाएगा इन होल, ये जो होल दिख रहे हैं आपको, ये 1 2 3 और 4, ये 4 होल्स के ऊपर इसको रखना है। ओके, अब इसको लिफ्ट कर लो एंड ये क्रॉस वाले पोजीशंस में, ये देखो क्रॉस वाले पोजीशंस में बस नीचे पुश करना है। एंड आपका CPU फैन भी इंस्टॉल हो गया है, ये देख सकते हो आप, CPU फैन भी आपका इंस्टॉल हो गया। एंड इसके बाद हमारा क्या ही बचा है, हमारा ग्राफिक्स कार्ड बचा है एंड हमारी 1 TB की हार्ड डिस्क बची है, बस ये 2 ही चीज़ें बचे हैं। एंड इसे अब टाइम आ गया है हमें अपने PC में डालने के लिए, बट अपने केस में डालने के लिए। केस में यानी कैबिनेट के अंदर डालने के पहले आपको ये IO शील्ड लगाना भूलना नहीं है, क्योंकि क्या हो जाता है, लगा देते हैं फिर IO शील्ड बाहर से लगती नहीं है, बाहर से लगेगी नहीं तो फिर इसको निकालो फिर लगाओ तो वो ये हो जाता है। तो इसीलिए IO शील्ड पहले लगाएंगे हम। तो मिलते हैं IO शील्ड, मैं कैबिनेट के ऊपर रखता हूँ और इसे फिर साइड। एंड इसे अपने मदरबोर्ड के साथ ही रखना है, अपने मदरबोर्ड के बॉक्स में, ये है इस तरह से। लाइक कभी आपको कंपनी को भेजना पड़ा, अपने कंपनी को भेजना पड़ा किसी काम के लिए, किसी डिफेक्ट के लिए, किसी चीज़ के लिए, तो वो लगा के भेजना होता है। एंड मैंने ले लिया ये कैबिनेट ऊपर। एंड अच्छी बात है थंब स्क्रूज है, तो थंब स्क्रूज से काम ज़्यादा आसान हो जाता है खोलने के लिए। एंड आजकल बहुत सारे कैबिनेट, मतलब ऑलमोस्ट 99% कैबिनेट्स में थंब स्क्रूज आते हैं। एंड ये आरटीएस का पहले से ही पावर सप्लाई आता है, SMPS आ जाता है, तो इसलिए हमने अलग से नहीं लिया। एंड इससे ज़्यादा ये हमें ज़रूरत भी नहीं थी इसके लिए, तो यस। एंड इसके अंदर पूरे आपको स्क्रूज मिल जाएंगे। जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ आपको, दिखा देता हूँ।
ये देख सकते हो SMPS की ये पूरे स्क्रूज मिल जाएंगे आपको। स्टैंड ऑफ भी है इसमें, स्टैंड ऑफ करने के लिए, एंड स्क्रूज है ये है, एंड ये पावर सप्लाई के लिए केबल है। तो इसे मैं साइड में रख लेता हूँ। ये फ्रंट पैनल की केबल्स है पूरी, ये पावर सप्लाई की केबल्स है। तो मैं अभी मदरबोर्ड को इसके अंदर रखूँगा। मदरबोर्ड है विद CPU इंस्टॉल्ड, विद रैम इंस्टॉल्ड एंड विद M.2 इंस्टॉल्ड। तो हम क्या करते हैं, मदरबोर्ड को इंस्टॉल करने के पहले हम हार्ड डिस्क को इंस्टॉल कर लेते हैं, क्योंकि फिर मदरबोर्ड आएगा तो CPU फैन यहाँ तक आ जाएगा, एंड CPU फैन यहाँ तक आ जाएगा तो हमें यहाँ वर्क करने के लिए जगह नहीं मिलेगी। तो इसलिए मैंने सोचा है कि पहले हम इसका CPU इसका हार्ड डिस्क इंस्टॉल करेंगे। एंड पहले मुझे बैक पैनल ओपन करके देखना है कि कुछ एक्सेसिबिलिटी मिलती है या नहीं मिलती है, ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी। तो बस बैक पैनल ओपन कर लेता हूँ मैं। तो हार्ड डिस्क को मैं निकाल लेता हूँ। ये है अपनी हार्ड डिस्क, आप देख सकते हो ये है अपनी हार्ड डिस्क। एंड इसी हार्ड डिस्क को अपना खोल देता हूँ। तो ये है हार्ड डिस्क, आप देख सकते हैं पूरी नई WD की, ये देखिए WD की 1 TB WD ब्लू 1 TB हार्ड डिस्क PC हार्ड ड्राइव। उसके प्लेस पे ये है, उसके स्क्रूज दिख रहे हैं हमें जिनसे हम उसको टाइट करेंगे अब। यस, तो ये है यहाँ पर। एंड इसको भी यहाँ लगा देंगे। अभी गिरेगी नहीं, हम बैक साइड से खोलते हैं, देखते हैं कि स्क्रूज आ ये। सो एक और है जो अंदर की तरफ है, थोड़ा टेढ़ा करके लगाना पड़ेगा, बट हम लगा लेंगे, उसे कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये साइड से टाइट हो गए, अब इस साइड से टाइट करते हैं। तो अब देख सकते हो आप हार्ड डिस्क अच्छे से टाइट हो चुके हैं। मैं बाहर खींच रहा हूँ बट वो निकल नहीं रही है। सो हार्ड डिस्क अच्छे से फिट हो चुकी है। एंड अब हम करेंगे IO शील्ड को इंस्टॉल। तरह से यहाँ से डालें। तो इस तरह से IO शील्ड भी लग चुकी है हमें। ये निकाल लिया है हमने, एंड अब इसको लगाएंगे।
हम लेंगे 60 टाइप होता है। एंड इस साटा केबल से हम ज्वाइन करेंगे अपने हार्ड डिस्क को अपने मदरबोर्ड से। एंड अब उसको पावर भी देनी है हमें, तो उसको पावर देंगे हम यहाँ से। एंड ये कैसे देखना है आपको, मैं वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर इसके नीचे व्हाइट कलर के नीचे तुरंत यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिखेगा कि पावर एलईडी प्लस माइनस। तो मैं देख लेता हूँ प्लस माइनस, ओके, प्लस एंड माइनस डन। ये कर लेना ऊपर, यस पावर रेडी होगा। पावर स्विच, अब पावर स्विच वाली वायर लगाएंगे हम। पावर स्विच की उसी के बाजू में है, यस वो भी लगा दी हमने। उसके बाद रीसेट स्विच, रीस्टार्ट सॉरी, ओके, उसी के नीचे पावर स्विच के नीचे ही रीस्टार्ट स्विच की वायर है, वो भी मैंने लगा दी। एंड उसके बाद USB है, HD ऑडियो, USB फ्रंट पैनल USB 2.0 है, ओके। तो फ्रंट ऑडियो लगा लेते हैं पहले, HD ऑडियो। फ्रंट ऑडियो ये ऐसे लगेगी, ये बंद वाला है, नीचे की साइड है, तो वो यहाँ पर लगेगी, यस वो भी लग गई। एंड बची हुई थी तो वो थी USB की, एंड ये USB 3.0 है। फ्रंट USB FUSB राइट, ये रही यहाँ पे वाइट वाली। तो आप देख सकते हो जितना भी व्हाइट कलर में है, लाइक फ्रंट ऑडियो, फ्रंट USB एंड फ्रंट पैनल की जितने भी वायर्स है, वो सारी वायर्स व्हाइट कलर के लिए कोडेड कर रखी थी इन लोगों ने, व्हाइट कलर कोड में। व्हाइट कलर के उनके जो सॉकेट्स थे नीचे के वो थे। अब ये बचे हुए स्क्रूज को मैं फिर से वापस डाल देता हूँ अंदर। एंड यहाँ आता है हमारा ग्राफिक्स कार्ड। ये रहा ग्राफिक्स कार्ड, गैलेक्स GT 730 सेज व्हाट्स योर गेम, ओके व्हाट्स माय गेम, माय गेम, ओके आई विल लेट यू नो सून। तो ये भी पूरा सील पैक है, ये देख सकते हो पूरा सील पैक है। इसे भी अभी जस्ट खोल रहा हूँ मैं, ये देखो अभी खोला मैंने। एंड यस यहाँ पर है हमारा GT 730 एंड एक गैलेक्स की तरफ से एक फ्लायर या लीफलेट टाइप कह सकते हो, कोई बात नहीं। ये रहा गैलेक्स का ग्राफिक्स कार्ड। तो ये है ग्राफिक्स कार्ड गैलेक्स का, ये देखो गैलेक्स का ग्राफिक्स कार्ड, यस। तो इसी को हम लगाएंगे। इसको सुला ही देता हूँ एक और बार ऐसे, ये ले लेता हूँ बाहर। ये पिन को खोल लेता हूँ एंड यस तो ये है उसके अंदर बैठ चुका है। तो ये एकदम से उसके अंदर बैठ चुका है।
एंड ग्राफिक्स कार्ड भी हमारा लग चुका है। तो ये ग्राफिक्स कार्ड भी हमारा लग चुका है यहाँ पे। यस, तो ग्राफिक्स कार्ड भी लग चुका है। इसमें से HDMI, VGA एंड DVI पोर्ट आता है। सो 3 डिस्प्ले सपोर्ट्स मिल जाते हैं आपको। एंड यस, इस तरह से पूरा पीसी बिल्ड हो चुका है हमारा। अब मैं फ्रंट पैनल भी इसका लगा लेता हूँ। एंड यहाँ अपना पीसी स्टार्ट हो चुका है, ये देख सकते हो यहाँ पर। एंड ये अंदर फैन घूम रहा है, ये देखो। एंड लेट अस वेट फॉर द स्क्रीन। यस, ब्लू हो गया। गीगाबाइट इंसिस्ट ऑन अल्ट्रा। जी दोस्तों, यहाँ पर अपना सक्सेसफुली पीसी बिल्ड हो चुका है। देख सकते हो आप यहाँ पे जी स्किल की 8 GB की रैम बता रहा है, 2133 मेगाहर्ट्ज बता रहा है, H410 MHV3 मदरबोर्ड बता रहा है, i5 10400F, CPU स्पीड 2.90 GHz, 8 GB रैम। अभी फिलहाल CPU फ्रीक्वेंसी 3991.96 दे रहा है। CPU टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस है। मेमोरी फ्रीक्वेंसी ये आ रही है। एंड सिस्टम टेम्परेचर ये है। मेमोरी वोल्टेज ये सब, CPU वोल्टेज यहाँ पर दिख जा रहा है। साटा कुछ नहीं है, CPU फ़ैन चल रहा है। सिस्टम फ़ैन उसने लिया नहीं है, क्योंकि हमने सिस्टम फ़ैन को सीधा हमने थ्रू SMPS लगाया, इसलिए सिस्टम फ़ैन यहाँ पे नहीं आएगा बायोस में, वरना बायोस में आ जाता अगर उसके थ्रू बनाते ले। तो CPU फ़ैन का स्पीड ये आ रहा है। अब मैं जल्दी से इसे कीबोर्ड एंड माउस कनेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी विंडोज़ इंस्टॉल हो चुकी है, रीस्टार्ट हो रहा है ये, आप देख सकते हो। एंड ये देख सकते हो इस तरह से अंदर घूम रहा है।
ये ग्राफिक्स कार्ड है। तो गाइस हमारा यहाँ पे पीसी बिल्ड हो चुका है कंप्लीट। जैसे कि आप देख सकते हो ये विंडोज़ भी इंस्टॉल कर दिया है मैंने इसके अंदर। एंड इसके कॉन्फ़िगरेशन में आपको दिखा देता हूँ सेटिंग्स में जाके। ये देख सकते हो आप, ये है इसकी डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन i5 10 जनरेशन एंड 2.90 GHz, देन 8 GB रैम इंस्टॉल्ड एंड डिवाइस ID प्रोटोकॉल 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है। एंड ये है इसका पूरा विंडोज़ 10 प्रो इंस्टॉल्ड है इसके अंदर। सो ये हमारा पीसी बिल्ड अच्छे से पूरा सेटअप हो चुका है। एंड ये देख सकते हो आप, स्टोरेज 238 GB की SSD, अपना M.2 SSD, M.2 NVMe है। एंड ये सब चीज़ें हैं उसके अंदर। तो ये चीज़ें हैं जैसे कि आपने देखा है। एंड हार्ड डिस्क भी ये देख सकते हो आप, ये USB लगा हुआ मेरा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्स करने के लिए। तो ये टोटल हमारा पीसी बिल्ड कंप्लीट हो। तो आपको भी अगर अपना पीसी बिल्ड कराना होगा तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी है, वहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर लीजिएगा। एंड ये मुंबई के अंदर करके देता हूँ मैं। ओके सो जी, एंड इस तरह से आपने देखा है पीसी बिल्ड करा है हमने। एंड इसकी प्राइसिंग 35,000 रुपीज़ पकड़ लेना। तो वैसे तो 35,000 पकड़ लेना। आपको सब चीज़ें मालूम नहीं है कि कौन सी चीज़ें हमने इसके अंदर लगाई है। सो होप आपको अच्छा लगा हो ये वीडियो। एंड आपके लिए आप मुझे कांटेक्ट कर लीजिए ईमेल पे, मैं व्हाट्सएप नंबर भी ड्रॉप कर देता हूँ नीचे। ओके सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। एंड और भी वीडियो आने वाले हैं ऐसे ही हमारे चैनल पे। और इस चेयर की अनबॉक्सिंग का वीडियो भी जल्दी आने वाला है, ग्रे स्टील की चेयर जो मैंने ख़रीदी है, और इसके अनबॉक्सिंग का भी आने वाला है। साथ ही में लॉजिटेक का कैमरा लिया है, वो सॉरी फिंगर्स का कैमरा लिया है, तो उसका भी हम रिव्यू वीडियो डालने वाले हैं चैनल पे, जल्द ही डालने वाले हैं। तो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। एंड अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए चैनल को। थैंक यू वेरी मच।